चलिए साथियों, आज हम अनबॉक्सिंग करेंगे अपने नए स्टूडियो के नए इक्विपमेंट मिडी को। ये LSS कंपनी का है और 61 कीज़ है इसमें। एक बेहतरीन इक्विपमेंट है जिससे आपको रूबरू कराने हम जा रहे हैं जी। इसकी अनबॉक्सिंग कर रहे हैं। बेहतरीन तरीके से कवर ड्राइव किया इन्होंने और इसको बेहतरीन तरीके से काटा है। ₹61 की इसके साथ USB मिडी। हो गया जी, हो गया। लो जी, चलो जी, गणपति बाप्पा मोरया। इसको ये लीजिए। ये है आपका। क्या खूबसूरती देखते ही बनती है इसकी। टिंग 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 टिंग। ये हटा देंगे। वाह, ये इसका USB ड्राइव। इसको इधर से सही है ना? अभी नेक्स्ट हम आपको मिलेंगे। इसका सॉफ्टवेयर भी डालना होता है, तो इसका सॉफ्टवेयर अभी हम डाउनलोड करके इसे एक्टिव कर लेते हैं, फिर आपसे रूबरू होंगे।